वॉशिंग मशीन में अगर आवाज़ की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, मतलब मशीन जो है आवाज़ करती है बहुत ज़्यादा, तो उसमें क्या दिक्कत होती है मैं आपको हर एक चीज़ डिटेल से बताऊंगा। अगर आपकी स्पिन मोटर आवाज़ करती है या फिर बॉस मोटर आवाज़ करती है तो उसमें क्या दिक्कत होती है। प्लस आपका ड्रम जो होता है बहुत ज़्यादा खटखट लगता है, चारों साइड जो ड्रम होता है जब स्पिन के टाइम हम चलाते हैं तो वहाँ पर ड्रम लगता है, तो वहाँ पर क्या दिक्कत होती है। तो हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा डिटेल से बताऊँगा। आपको करना है इस वीडियो कंप्लीट वॉच कर लेना। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको देखना है कि जो स्पिन मोटर है, अगर स्पिन मोटर आवाज़ करती है तो वहाँ पे क्या दिक्कत होती है। तो ये जो मोटर होती है, मोटर की अगर पुली बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस होती है, मतलब पुली जो होती है पुली में पिले होती है, तब ये दिक्कत आती है कि आपका ड्रम जो होता है वो साइडों से बहुत ज़्यादा लगता है और फिर उसमें बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो इस पुली को आपको चेक कर लेना है कि पुली में पिले नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये, इसकी जो लेगें होती हैं, यहाँ आप देख रहे हैं लेग है, इस लेग के ऊपर की जो ग्रिप अगर निकल जाती है, जो मतलब इसमें जो रबड़ की ग्रिप होती है, प्लास्टिक की ग्रिप होती है, ये लगी होती है इसमें, अगर ये निकल जाती है तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे जो होता है मोटर की स्पीड जब चलती है मोटर स्पीड में तो ये बहुत ज़्यादा हिलती है। तीनों अगर ये ग्रिप निकल जाती है तो इसके बाद ये साउंड करती है बहुत ज़्यादा, मतलब मोटर जब चलती है बहुत ज़्यादा साउंड करती है और ड्रम इधर उधर साइडों से लगता है। तो उस लेग को मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो लेग होती है इस टाइप की होती है, मतलब अगर इसके ऊपर का होल होता है, जो ग्रिप होती है वो निकल जाती है, तब ये स्प्रिंग जो होता है वो फ्री हो जाता है एकदम। फिर उसके बाद जो है बहुत ज़्यादा साउंड करता है। जब आपकी मशीन चलती है तब ये दिक्कत आती है। तो आप क्या करें, इसको मतलब अगर ये निकल गया तो आप इनकी नई लेगें चेंज कर दें, मतलब न्यू लेगें इंस्टॉल कर देंगे, फिर ये दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि अगर आपकी मशीन जो है जहाँ रखी है वो लेवल में होना चाहिए, फर्श जो है वो लेवल में होना चाहिए। वहाँ पे अगर अप डाउन होगा, मतलब ऊपर नीचे होगा, तब भी ये दिक्कत आती है कि आपका जो मशीन है वो बहुत ज़्यादा साउंड करेगी, क्योंकि ड्रम जो है, ये ड्रम होता है जब कपड़े डालते हैं तो ये बहुत ज़्यादा इधर उधर साइडों से लगेगा। और एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपकी जो मशीन है जब आवाज़ करती है या फिर ड्रम लगता है तो उस समय क्या होता है, इसमें एक सील होती है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये सील जिसे हम बफर सील बोलते हैं, ये सील लगी होती है। इसमें क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा, तो इसमें क्या है, यहाँ पे एक इसका रिंग होता है और बफर सील होती है। अगर ये बहुत ज़्यादा मतलब इसमें पानी आ जाता है या कट जाती है तो ड्रम आपका साइडों से लगता है, मतलब बहुत ज़्यादा साउंड करता है। अगर इसमें बहुत ज़्यादा मतलब कार्बन हो जाता है या जंग खा जाता है तो आप इसमें ग्रीस लगा दें, जिससे कि इस साफ्ट में आप ग्रीस लगा दें। ये जो आप साफ्ट देख रहे हैं इसमें आप ग्रीस लगा देंगे, उसके बाद जो चें की चूचों की आवाज़ आ रही है वो आवाज़ नहीं आएगी। और थोड़ा सा इस रिंग में भी लगा दें, ऑयल वगैरह भी लगा सकते हैं आप, ग्रीस भी लगा सकते हैं, फिर उसके बाद जो है दिक्कत दूर हो जाएगी। ये जो है आप देख रहे हैं इस कड़े को, इस रिंग को थोड़ा क्लियर करके दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको अच्छी समझ आ जाए। ये रिंग इसमें लगा देना है। और ऐसा होता है कि अगर आपका ड्रम है, ड्रम की जो साफ्ट है, जैसे कि यहाँ पे जो साफ्ट थी वो थोड़ी स्पेस हो गया था इसमें, मतलब ये जो है फैल गया था इसकी जो ग्रिप है, तो इस वजह से ड्रम बार बार इधर उधर लग रहा था। तो हमने देखा, उसके बाद इसको ओपन करा, तो उसके बाद देखा तो इसमें जो दिक्कत थी वो इसकी साफ्ट बिल्कुल अलग हो गई थी। तो अगर साफ्ट थोड़ी बहुत लूज होती है तब भी इसमें पिले होती है ड्रम में और साइडों से बहुत ज़्यादा लगता है। तो ये हमने फ़िलहाल न्यू लिया है, आपके मैं दिखा रहा हूँ। ये जो है नया ड्रम है। और इसमें एक चीज़ और होती है, अगर आपका ड्रम जो है बार बार साउंड करता है और दिक्कत देता है तो यहाँ पे एक रिंग होता है। अगर ये रिंग जो होता है ऊपर इस साइड में दिखाता हूँ आपको, ये रिंग ऊपर लगा होता है। अगर ये रिंग जो है टूट जाता है या फिर क्रैक हो जाता है तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो रिंग आप रिप्लेस करते हैं, जैसे स्क्रू लगे होते हैं यहाँ पे, चारों साइड स्क्रू लगे होते हैं, 3-4 स्क्रू लगे होते हैं। ये तो आप देखेंगे 4 स्क्रू होते हैं। फिर उसके बाद ये लॉग होता है, इस लॉग में फंसी होती है, तो आप इस रिंग को निकाल के, और ये जो है स्पेयर पार्ट की शॉप पे आराम से मिल जाता है, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद जो साउंड की दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। और एक चीज़ ध्यान रखना है, जब आप स्पिन करेंगे, मतलब कपड़े आप स्पिन करेंगे, तो उस समय क्या करेंगे, जब कपड़े आप वॉशिंग मशीन में डालें तो कपड़ा एकदम ओपन करके डालें, मतलब कपड़ा खोल के डालेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ऐसा होता है कपड़े एक साइड डाल देते हैं तो इसका जो लोड होता है एक साइड बहुत ज़्यादा हो जाता है, तब इसकी दिक्कत आती है कि जो बैलेंसिंग होती है अनबैलेंस हो जाता है, ड्रम फिर साइडों से लगता है, मतलब बॉडी में टच होता है। उसके बाद ये सील कट जाती है, तब सील कट जाती है। उसके बाद जो है पानी आपका मोटर में आता है, तब भी ये दिक्कत आती है कि आपका जो मोटर है वो ख़राब होने के भी चांसेस रहते हैं। उसके बाद आपको देखना है, अगर साउंड कर रहा है तो इसका जो ब्रेक होता है, अगर ब्रेक लूज़ होता है या ब्रेक अच्छे से ग्रिपिंग नहीं होती है तब भी ये इसमें टच होता है पुली में, और जब मशीन चलती है तो आपकी चूं चूं की आवाज़ होती है, तो इसको भी देख लें। एक चीज़ और ध्यान रखना है आपको, आपकी जो पुली है, पुली एकदम ऐसा नहीं होना चाहिए इस बेस से टच हो, थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए। अगर ये इसमें टच होती है तो ऐसा होता है, इसका स्टेटस होता है, अगर नीचे की साइड खिसक जाता है तब भी ये साउंड करती है। तो आप इस पुली को भी देख लें, इसका स्टेटस भी देख लें। और अगर इसमें ऑयल वगैरह नहीं होता है तो आप उसमें ऑयल डाल दें, जैसे वो साफ्ट होते हैं तब भी दिक्कत देते हैं। जैसे कि आप इस तरीके से आप ओपन कर सकते हैं,
जैसे कि मैंने आपको दिखाई ये बॉस मोटर है, तो बॉस को भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि बॉस मोटर आप जो है इसमें इस तरीके से आप ऑयल डाल दें और इसके बॉस में ऑयल डाल दें, उसके ऊपर डाल दें, उसके बाद इसको घुमाएं तो ये अच्छे से वर्क करेगा। तो अगर ऑयल नहीं रहता है, वो सूख जाता है, तब ये दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा साउंड करती है मशीन, चाहे आपकी स्पिन मोटर हो या फिर आपकी बॉस मोटर हो। तो आप क्या करें, इसको जो बॉस है उसमें ऑयल डाल दें, या फिर इसकी वो साफ्ट ख़राब हो जाते हैं, तब भी ये दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो आप ऑयल डाल दें, अगर बुश की दिक्कत है या फिर सॉफ्ट की दिक्कत है तो आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं। उसके बाद ध्यान रखना है, अगर इसके अंदर एक गोली होती है, बेरिंग की गोली होती है, आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो अगर ये घिस जाती है या फिर ये जो है टूट जाती है, तब भी यहाँ पे साउंड होता है। तो आप इसको भी देख लें कि ये जो गोली है एकदम अच्छे से होना चाहिए। अगर घिस जाएगी तब भी ये दिक्कत आएगी, आपकी मोटर जो है अच्छे से नहीं चल पाएगी और वहाँ पे साउंड भी होता है। तो आप इस गोली जो है इसको भी रिप्लेस कर दें। अब बात करते हैं बॉस की। अगर बॉस में बहुत ज़्यादा मतलब कपड़े धोते समय बहुत ज़्यादा साउंड आता है या फिर बहुत चेंजे की आवाज़ आती है, तो वहाँ पे क्या दिक्कत होती है। एक तो सबसे पहले आपको नोट करना है कि आपका जो गियर बॉक्स होता है वहाँ पे क्या होता है, अगर इस तरीके से जंग खा जाता है, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर जंग खा जाता है, तो 100% इसमें से क्या होता है, गियर बॉक्स की अंदर की गरारी कट जाती है, पानी आना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि इसमें गरारी होती है तो वो कट जाती हैं, तब ये दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा चेंज है, बहुत ज़्यादा साउंड करता है आपका गियर बॉक्स, इस वजह से ये दिक्कत होती है। तो आप इससे क्लियर कर सकते हैं। अगर नीचे से पानी आ रहा है तो आपका गियर बॉक्स की गरारी कट गई है। अगर आपकी पुली में जो पिले है, पुली जो है नट लूज हो गया है या फिर पुली जो है घिस गई है, फिर पुली की जो ग्रिप है, जैसे कि आप देखें यहाँ पर, इसकी ग्रिप जो है इसका आकार फैल जाता है, बढ़ जाता है आकार, तब भी ये दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो आप इसको देख लें कि इसकी जो पुली है, पुली एकदम अच्छे से होना चाहिए, इसकी ग्रिप नहीं फैली होना चाहिए, इसका नट लूज नहीं होना चाहिए, तब भी ये साउंड करती है। तो पुली को देख लें। अगर गियर बॉक्स बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है कपड़े धोते समय, तो आप उसको देख लें कि आपका गियर बॉक्स जो है, अगर अंदर से गरारी कट जाती है, यहाँ से पानी आना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप इससे क्लियर कर सकते हैं कि आपका गियर बॉक्स खराब है। अब बात करते हैं पल्सीटर की। पल्सीटर क्या होता है, अगर इसके अंदर बुश होता है, अगर बुश वो घिस जाता है, जैसे कि ये आप देख लें, ये बुश होता है, अगर ये घिस जाता है तो यहाँ पे साउंड होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि इसका जो आकार है थोड़ा बहुत फैल जाता है, बढ़ जाता है या घिस जाता है, तब ये साउंड करना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद देखना है आपके जो इसका बुश होता है, बुश में क्या होता है, ये ग्रिपिंग होती है। अगर ये ग्रिप जो होती है, अगर ये घिस जाती है, तब भी वहाँ पे साउंड होता है। आपका पल्सीटर जो है फिसल, मतलब इसमें जो है अच्छे से कपड़े वॉश नहीं करता है, और पल्सीटर तो आपको चलता है बट कपड़े अच्छे से वॉश नहीं कर पाता है और ये फिसल जाता है, यूँ समझें आप। और उसके बाद ये जो ग्रिप है, ग्रिपिंग इसकी पल्सीटर की, ये भी आप देख लें कि अगर ये घिस जाती है तब भी ये अच्छे से कपड़े वॉश नहीं करता और आवाज़ भी करता है। तो इन दोनों चीज़ को आपको नोट कर लेना है। उसके बाद ध्यान देना है, आपका पल्सीटर जो होता है इस तरीके से यहाँ पे ग्रिपिंग होती है, ये पूरी अगर ये टूट जाती है, इस साइड टूट जाती है, तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो आप इसको भी देख लें। उसके बाद ये एक पार्सल लगा होता है यहाँ पर, जो साउंड के लिए लगा होता है, उसके अंदर एक रबड़ होती है, एक रेजर होती है जो इस तरीके की होती है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। फिलहाल ये लगा होता है, उसके बाद ये लगा होता है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये इसलिए लगा होता है कि यहाँ पे साउंड नहीं करे, इसके नीचे पानी नहीं जाए, इसकी सेफ्टी के लिए ये रबड़ लगाई जाती है। तो आप इसको भी देख लें कि अगर ये नहीं लगा होगा तो वहाँ पे चेंजे की आवाज़ आएगी जब आप पल्सीटर टाइट कर देंगे। अगर ये चीज़ नहीं लगी हुई तब, तो आप इसको ध्यान से लगाएं और इसको भी लगाएं, ठीक है। तो ये जो है बुश देख लेना है, पल्सीटर देख लेना है, और इसकी अगर ग्रिप टूट जाती है तब भी ये साउंड करता है। मतलब ये जो लॉग हैं आप देख रहे हैं, ये लॉग टूट जाते हैं, फिर भी वहाँ पे साउंड करता है जब आपकी मशीन चलती है तब। तो ये चीज़, हर एक चीज़ आपको चेक कर लेना है, जैसे कि मैंने आपको बताई उसी तरीके से आपको चेक करना है। अब बात करते हैं कि अगर गियर बॉक्स में से पानी नहीं आता है, फिर भी अगर साउंड आ रहा है, मतलब गियर बॉक्स से ही साउंड आ रहा है, तो आप क्या करें, पानी नहीं आ रहा है तो अंदर की गरारी भी ख़राब हो जाती है, तब भी ये दिक्कत आती है। ऐसा होता है कभी कभी पानी नहीं आता है, फिर भी गियर बॉक्स के अंदर की गरारी ख़राब हो जाती है, फिर भी ये साउंड करता है, गरारी मतलब साउंड करती है। या फिर आपका ये चीज़ है, ये फ्री हो गई है, मतलब ये बिल्कुल फ्री है। और ये चीज़ है, जब आप ये घुमाएंगे पुली, तो इसके साथ ये घूमना चाहिए, मतलब नीचे से अगर घुमाते हैं या आप पल्सीटर घुमाते हैं तो इसके नीचे पुली घूमना चाहिए। अगर ये नहीं घूम रही तो बीच में से जो कनेक्शन होता है वो टूट जाता है, इस वजह से बहुत साउंड करता है और फ्री रहता है, कपड़े भी अच्छे वॉश नहीं होते। तो ये चीज़ में आप देख लें, इस कंडीशन में आपका गियर बॉक्स ख़राब होता है। उसके बाद इसकी बेल्ट होती है, अगर बेल्ट बहुत ज़्यादा टाइट होती है तब भी आपकी मोटर जो है आवाज़ करती है, और इसका जो गियर बॉक्स है वो भी, इसकी गरारी भी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। अगर बेल्ट आपकी टाइट होती है तब, या फिर आपकी बेल्ट जो है घिस जाती है तो वहाँ पे स्लिप होती है तो उसकी भी आवाज़ आती है। तो आप बेल्ट भी देख लें कि ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए, ना ही ज़्यादा स्लिप होना चाहिए। मतलब अगर स्लिप होगी तब भी ये दिक्कत आएगी, मतलब फ्री होगी बेल्ट तब भी ये दिक्कत आएगी, आवाज़ करेगी, और टाइट होगी फिर भी आपकी मोटर जो है आवाज़ करेगी, मोटर ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, बैटरिंग ख़राब होने के चांसेस रहते हैं।
प्लस आपका जो गियर बॉक्स है उसको भी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो आप इस बेल्ट को भी चेक कर लें। उसके बाद बात करते हैं इसकी पुली। बॉस की जो पुली होती है, अगर पुली आपकी में पिले है तब भी ये दिक्कत आएगी कि आप पुली जो है उसको देख लें, उसमें पिले नहीं होना चाहिए। अगर इसके बुश साफ्ट इसके भी ख़राब हो जाते हैं तब भी ये दिक्कत आती है कि बहुत ज़्यादा साउंड करती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। अगर इसमें भी ऑयल की दिक्कत होती है, बुश जो होते हैं सूख जाते हैं, मतलब नीचे की साइड ऊपर की साइड, तो उसमें ऑयलिंग कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ऑयलिंग आप इस तरीके से करते हैं, उसके बाद जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। उसके बाद जो इसकी बेरिंग की गोली होती है वो भी आप देख लें, ये भी घिसना नहीं चाहिए, टूटना नहीं चाहिए। ये सारी चीज़ आपको देख लेना है स्टेप बाय स्टेप। अब बात करते हैं, बार बार ऐसा होता है कि यहाँ पे जो मशीन की बेल्ट होती है वो उतर जाती है। तो इसमें क्या होता है, वॉश मोटर होती है उसमें ये रबड़ के वार्सल लगे होते हैं, ये पैकिंग लगे होते हैं। अगर ये नहीं होते हैं तो इसमें क्या होता है, इसकी जो बैलेंसिंग होती है, जैसे हम बेस पे इस पर टाइट करते हैं तो नीचे की साइड हो जाती है, मतलब जो बैलेंस है वो बैलेंस प्रॉपर नहीं हो पाता है, तब ये दिक्कत आती है। इसकी जो बेल्ट होती है वो बेल्ट बार बार उतर जाती है जब हम मशीन ऑन करते हैं। या फिर इसकी जो पुली होती है, पुली हम ज़्यादा टाइट मतलब कम टाइट करते हैं तब भी ये दिक्कत आती है। थोड़ी बहुत टाइट हुई, उसके बाद जो है हमने सोचा कि टाइट हो गया, कोई दिक्कत नहीं। जब ये चलती है बार बार इसकी बेल्ट उतर जाती है, तो हम इसको अच्छे से टाइट करते हैं, वहाँ बेल्ट उतरती है, फिर साउंड भी करता है। और ये सेम प्रॉब्लम इधर भी रहती है, तो आप इसको भी अच्छे से ज़रूर लगाएं। अगर आप निकाल लें पैसे से ज़्यादा बेटर है, निकाल के रख देंगे तो ठीक रहेगा ये में ना। या फिर इसमें कोई तार वगैरह बांध दे जब बेंडिंग के लिए ले जाएं, जिससे कि ये घूमना नहीं चाहिए। अगर ये घूम जाती है तब दिक्कत आती है, फिर बेल्ट भी उतर जाती है। तो आप इसको क्या है ध्यान से रखें। और जो भी मैंने आपको A to Z इन्फॉर्मेशन दी है वो आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर अच्छे से समझ आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, और चैनल पे न्यूज़ 8 के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।